गाइस अभी हम वापस जा रहे हैं अपने घर की तरफ। ये सामने हमारी ब्लॉक फैक्ट्री बनी हुई है, मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ। कल आते हुए मैं रास्ते में बाइक चला रहा था, इस वजह से मैंने बाद सीन आपको नहीं दिखाए। मैं आगे चल के वापस आपको वो सीन भी दिखाऊंगा। कल आगे बाइक मैंने ड्राइव की थी। गाइस वो जगह जहाँ पे हम हंट करते रहते हैं, यहाँ से बिल्कुल क्लियर दिख रहा है। यहाँ पे रहती है ऐसे जेकल वगैरह वगैरह। गाइस ये चक एयरपोर्ट वाली जगह है, एयरपोर्ट के पास आ गए हैं हम। सिटी में अभी हम अपने शहर में एंटर होने वाले हैं। ये अल्लाह वाली मस्जिद। अभी जाके हम अपना बाइक को भी ठीक करवाएंगे, वीडियो आपके साथ शेयर करेंगे। अभी हम जा रहे हैं अपनी बाइक की जानिब, हो रही है हमारी बाइक सामने। इसको अभी हम करवाएंगे रिपेयर, इंशाल्लाह से फुल्ली रिपेयर करवाएंगे इसको। आप देख सकते हैं इसका इंजन ऑयल, मैं आपको इसका इंजन ऑयल चेक करवा देते हैं। इसका इंजन ऑयल चेंज करवाना है हमने, और जो ये मिसिंग करती है ना उसको ठीक करना है। देखना ऐसे आप देख सकते हैं इंजन ऑयल के हालात, देख सकते हैं आप। तो गाइस चल के इसको चेंज करवाते हैं, फिर इसको ठीक करवा के इसके साथ आगे की वीडियो आप देखेंगे। ये हमारा शहजादा है, देखिए गाइस ये पूरा टूटा हुआ था, मैंने रिपेयर करवाया है। इसको स्टार्ट वगैरह कर लूँ, गर्म कर लूँ। तकरीबन ये 2 मंथ से ठहरा हुआ है, ना किसी ने स्टार्ट किया। आप इसके ऊपर धूल वगैरह तक चेक कर सकते हैं। ये देखिए मेरे हाथ सारे गंदे हो गए, ये देख सकते हैं गाइस आप धूल। तो गाइस अभी बहुत टाइम बाद हम इस बाइक को स्टार्ट कर रहे हैं, फाइनली हो भी गई। साउंड सुने गाइस आप इसका, औसम है। चलो मैं अपनी ड्यूटी निभाता हूँ, डोर खोलता हूँ। अभी हम डोर खोल दूंगा। ये लाइट ऑन है, लाइट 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 ऑन है। बंद हो गया। ओ माय गॉड, ट्राई करिए वापस से। ये चढ़ाई तक नहीं करती थी, इतनी ऐसी हालत है। ये वाली चढ़ाई एक बंदे को भी बैठा के नहीं, इसलिए मुझे पैदल पैदल होना पड़ेगा। रैक्सी का स्टिकर चेक करो पीछे, जॉकेट बने में इतना प्यारा। मैं तो ऊपर चढ़ रहा हूँ, ठीक है। गाइस ये भी बाइक चला रहे, देख सकते हैं गाइस मिसिंग कितनी कर रही थी। बंद करो कैमरा, बंद करो। ठीक, पे आ गए पूरा हमारा बाइक, इसकी वीडियो पूरी बनाएंगे तैयार होते हुए। इतना गाड़ा इंजन ऑयल है गाइस, ये आप बोल सकते हैं कितना गाड़ा है। ऐसा लग रहा है मिट्टी बनी हुई है, कभी प्यारी शांति है तो इतना गाड़ा ऐसा लग रहा है मिट्टी पड़ी हुई है ना बीच में, सबसे बीच में।
इसके लास्ट टाइम मारना। अस्सी का बंद कर लो बेटी। अभी हम पहुंच गए। ओ पत्थर है देखना, ये पत्थर अभी आए या फिर पहले पहले तो नहीं थे? पहले थे। अभी हम पहुंच चुके हैं। ठीक है। ओह गाइस चेक करें, कैमरा चेक करें। वाह बाइक क्या ठीक है, ये इसका नशा चढ़ गया गाइस। अब दरवाजा भी बंद कर रहा है। चलो क्या समाचार है? सही है। चलो अभी हम डोर बंद करके तो गाइस अभी हमें एक और नया काम आ चुका है। गाइस एक और नया काम आ चुका है जिसकी वजह से हमें वापस जाना है। चलो मंडी खोल देते हैं।